चाहे तुम कुछ ना कहो, मैंने सुन लिया के साथ ही प्यार का तुझे चुन लिया, चुन लिया मैंने चुन लिया। वैसे बहुत ही ज्यादा खूबसूरत, बहुत फ्रेश लग रहे हो आज दोनों, पता नहीं क्यों, व्हाई इज दैट? क्योंकि पहले तो नेहा उस दिन बहुत खुश थी कि मैं बाहर निकला, तो ये बहुत ज्यादा हंस रही थी कि सर आप तो बाहर निकल आए हैं बट बहुत अच्छा लग रहा है। उसके बाद इन्हें पता है कि खुशी क्या थी, क्योंकि निशा के बर्थडे पे निकला था, आज एनिवर्सरी है, तो ऑफ कोर्स जाहिर है कि थोड़ा सा और ज़्यादा खुश लगेंगे। आई थिंक इनका तो ये योगा का असर है जो ये बिग बॉस के अंदर कर रहे थे, क्योंकि लोग कह रहे हैं ऐसा लग रहा है कि ये कोई रिट्रीट से बाहर आए, इतने फ्रेश और यू नो ही इज लॉस्ट सम वेट एंड एवरीथिंग, एंड मेरा असर शायद इनको देख कर है, सो इट्स जस्ट रिलेटेड। Yeah, we're just being vibrant. Yeah. अच्छा, चार साल हो गए, क्या कहना चाहेंगे कि चार साल का सफर किस तरह का रहा? क्या बहुत जूते पड़े, बहुत डांट पड़ी, बहुत मार पड़ी है, इतने जख्म हैं कि मैं दिखा नहीं सकता, लेकिन ऑफ कोर्स उसके बाद भी बहुत प्यार है। और मैंने भी बहुत जूते मारे, बहुत डांटा, जैसे कि उन्होंने बताया। बेल्ट निकाल के सुधार को क्या बोले, वो एक क्लीशे डांसर्स तो नहीं देंगे, बहुत अच्छा था, वी लव ईच अदर, इट वाज सच एन ऑसम टाइम। आई थिंक ये जूते वो तो मारने वाली जो असली वाली बात है वो ही बता दे तो बेटर है। ये वही जूते हैं जिनसे मेरी पिटाई होती है। देखिए फिर भी इनमें एक स्क्रैच नहीं है। हाँ, शाइन कर रहे हैं। वैसे शाइन दोनों ही कर रहे हैं, वो दोनों के लुक को लेकर क्या कहना चाहूंगी? कुछ नहीं, मैं चार साल अपने एंगेजमेंट सूट में वापस आया हूँ, तो मैं उसमें फिट हो गया हूँ, जो कि बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। थैंक्स टू गौरव फॉर दैट। या थैंक्स टू गौरव एंड हिज योगा क्लासेस। यस। और बाकी ये रोहित के गाने, मैंने रोहित वर्मा का गाउन पहना है, एंड आई एम फीलिंग वेरी प्रिटी, एंड सो आई जस्ट लव इट। आई नो, वी रियली मिस दिस पार्ट इन द हाउस। अच्छा वैसे बिग बॉस क्या चाहते हो, क्या गिफ्ट चाहते हो आप? आई थिंक कोई गिफ्ट तो चाहते नहीं है, बस यही चाहते थे कि वापस आ जाएं, जो कि इन्हें सरप्राइज मिल गया अपने बर्थडे के दिन। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट नथिंग एल्स, या वी हैव ईच अदर एंड आई एम वेरी ग्लैड फॉर दैट फैक्ट। कोई गाना एक दूसरे के लिए अगर गाने? गाना पहला मुझा हर बार हम वही गाते हैं, कुछ नया गा दो क्या? क्या गाऊं? आई डोंट नो, पहला मुझा गा दो। I think that's safer, right? चाहे तुम कुछ ना कहो, मैंने सुन लिया के साथ ही प्यार का तुझे चुन लिया, चुन लिया मैंने चुन लिया। सिंगर होंगे ना, मैं चुप हो जाता हूँ। लिपसिंग तो कर ही लिया। हाँ, थोड़ा बहुत वो नेचुरली निकल आता है, 10 साल से लिपसिंग ही कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच गाइस। थैंक यू।